हे गाइस, वेलकम बैक टू दिस न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर कोई भी एरोप्लेन का शीशा को, खिड़की के शीशा को तोड़ना चाहे, वो भी अपने नंगे हाथों से, तो क्या ये टूट पाएगा या नहीं टूट पाएगा, या होगा क्या? देखो यार, ऐसा सोचना भी मतलब बुरा ही है, लेकिन तोड़ तो कोई नहीं सकता। उसको पॉलीमेरेट ग्लासेस से बनाया जाता है, जिसका एक लेयर नहीं 4 से 5 लेयर रहता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर तोड़ भी दोगे, वो नंगे हाथ से तोड़ना भी नामुमकिन है। अगर आप किसी भी नोकीली चीज़ से भी तोड़ दोगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप उसके एक या दूसरे लेयर को तोड़ सकते हो। तीसरा, चौथा, पाँचवाँ लेयर कभी भी नहीं टूटेगा। इतना ज़्यादा वो हार्ड ग्लासेस से रहता है। ये अनवन कार के जो खिड़की होते हैं, उसके जैसा नहीं रहता है।